जैसा कि आप लोगों को पता है, ग्रुप डी की एग्जाम डेट अनाउंस हो गई है, जिसमें 1 करोड़ 8 लाख लोगों ने फॉर्म डाला है। तो कंपटीशन काफी तगड़ा होने वाला है। और अगर आपको वाकई में सिलेक्शन लेना है तो आपको प्रॉपर तरीके से एक सही स्ट्रेटजी बना के आपको पूरी पढ़ाई करनी पड़ेगी। अगर आपको प्रॉपर टारगेट चाहिए डे 1 से लेके डे 60 तक, तो आप मुझे फॉलो करके रख सकते हैं, जिसमें मैं आपको प्रॉपर टारगेट दूंगा। और अगर आपको साइंस के और जीके के नोट्स चाहिए तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं। इसमें आपको खान सर की ये वाले नोट्स आपको देखने को मिल जाएंगी, जिसमें ऑब्जेक्टिव काफी सारे क्वेश्चन, जिससे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। और मैंने अपने टेलीग्राम पे भी फ्री पीडीएफ डाल दी है, तो आप मेरे टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी लगे रहे अपनी तैयारी में। जय हिंद।